हम बात करेंगे आपके चेस्ट की, यानी कि आरटीआई की, रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की। अक्सर आपको चेस्ट में कुछ ऐसी परेशानियां हो जाती हैं जिसकी वजह से आपको सामान्य दिनचर्या में बहुत ही ज़्यादा परेशानी आने लगती है। जैसे कि आपको सूखी सूखी खांसी आ रही है, और वो भी एक्सटर्नल जो रीजन है इसके ऑल ओवर कवरिंग करते हुए आपके चेस्ट को पूरी तरह से परेशान करके रखा। आपको गले में हॉर्सनेस की समस्या है, आपकी आवाज़ बिल्कुल भारी भारी हो गई है, और जब आप बोलते हैं तो आपके लैरिंग्स में दर्द होता है, आपको बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है, आपको खांसी का एक स्पाज्म आता है, यानी यूं कह लीजिए कि स्पाज्मोटिक कफ होती है, जिसको गांव में कहते हैं कि कुकुर खांसी, हुपिंग कफ। इसके साथ ही साथ जब आप खांसते हैं तो आपको छींक भी आती है, कफ विथ स्नीजिंग, और जब आप सांस लेते हैं तो आपको सांस में परेशानी होती है, मीन्स यू आर सफरिंग फ्रॉम डिस्नी आल्सो। जब आप सांस लेते हैं तो आपके चेस्ट में बहुत टाइटनेस महसूस होता है, अस्थमा का अटैक होता है, और तो और आप जो है जब खांसी आपको आती है और आप अगर बंद कमरे में रहना चाहते हैं तो आपको सफोकेशन महसूस होने लगता है। आप चाहते हैं कि दरवाजा खुल जाए और थोड़ी हवा लगे, मीन्स व्हेन यू आर इन क्लोज रूम यू आर फीलिंग सफोकेटेड, अस्थमेटिक। इसके साथ ही साथ आपको लैक्रिमेशन होता है, जब आप खांसते हैं तो आंखों से आंसू आने लगता है, आपको सर्दी जुकाम, और इसके साथ ही साथ आपको खांसी आती है, सांस फूलता है। तो ऐसी तमाम समस्याओं के लिए दोस्तों आपको होम्योपैथी की जस्टिसिया मेडिसिन, दोस्तों इसका नाम बहुत ही कॉमन है, आप लोग इसके बारे में अच्छी तरह से जानते भी होंगे। अक्सर जस्टिसिया के आपको कफ सिरप मार्केट में मिल जाएंगे, तो आप जस्टिसिया का प्रयोग अगर आप रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में करते हैं और जो जो कंडीशन मैंने आपको बताया उस तरह की आपको परेशानी होती है, तो आप जस्टिसिया का मदर टिंचर, जस्टिसिया क्यों अच्छा वर्क करती है, आप इसको 15-15 बूंद गुनगुने पानी में 15-15 बूंद जो है गुनगुने पानी में डाल करके और सुबह दोपहर शाम पीजिए। दोस्तों बहुत अच्छा इसका रिस्पांस है। आप जस्टिसिया को पोटेंसी में भी जैसे 30 में भी ले सकते हैं, लेकिन मदर टिंचर का रोल आपको बहुत अच्छा दिखेगा। तो आप अगर खांसी आपकी बहुत पुरानी हो गई हो, आप परेशान हो गए हों और दवाएं आप लेते हैं उससे रिलीफ नहीं मिलता है, और आपकी दिनचर्या बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रही है, तो जस्टिसिया मदर टिंचर आपको 2 से 3 महीने तक आपको यूज कर लेना है। आपकी पुरानी से पुरानी खांसी भी इससे चली जाएगी, और अगर एक्यूट खांसी है यानी जल्दी की खांसी आई है तो आप इसे जल्दी जल्दी रिपीटेड वे में ले करके और आप अपनी समस्या को दूर कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आपने जस्टिसिया के बारे में बहुत अच्छे तरीके से जानकारी हासिल कर ली। आप ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए YouTube चैनल डॉक्टर एस.बी. तिवारी पे जाइए, सब्सक्राइब करिए और आइकन बेल दबाइए, ताकि ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपको नित्य नई मिलती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।